बाथरूम में एसी लगवाया क्या? नहीं तो बेटा, मैं तो कोई एसी नहीं लगवाया। नहीं, वो रात को मैं उठा था ना, तो क्या नाम है, जैसे मैंने दरवाजा खोला तो पीली सी लाइट जली और बढ़िया ठंडी सी बर्फीली हवा चल रही थी। तू फिर फ्रिज में मूत क्या करते हैं? रोम रोम भाइयों। अब मुझे क्या, तो मैं जहाँ सोता हूँ वहीं पर तो आपने फ्रिज रखे कोने पे, तो जो मैं जैसे उठा था मुझे ऐसे, मैंने खोलने वाले में उठा तो मैंने ऐसे पकड़ के खोल दिया। अब दिखाई नहीं देता तेरे